मर तो तुम्हें ऐसे रट जाएंगे कि टीचर तुमसे सवाल करेगा ना, तुम 1 सेकंड में आंसर करोगे। मतलब तुम्हें कुछ सोचना ही नहीं है। बस इस वीडियो में जो तुम्हें समझाऊंगा उसको अच्छे से समझना है, उसके बाद जिंदगी में कभी तुम मरमर नहीं भूलोगे। तो देखो, सबसे पहले हम मरमर्स को सिस्टोलिक मरमर और डायस्टोलिक मरमर में डिवाइड कर लेते हैं। अब देखो, सबसे पहले आता है इजेक्शन सिस्टोलिक मरमर। ठीक है, तो इसको याद कर सकते हैं हम आसपास, मतलब एओर्टिक स्टेनोसिस और पल्मोनिक स्टेनोसिस। तो इसे कैसे याद करेंगे हम? आसपास। ठीक है, अब देखो, ये जो पीएसएम वाले होते हैं ना, ये खाली होते हैं तो क्या करते हैं, ये मार तोड़ करते हैं बहुत ज्यादा। ठीक है, पीएसएम मतलब पैन सिस्टोलिक मरमर, और मार तोड़ से क्या आ जाएगा, एमआर और टीआर मतलब मिट्रल रिगर्जिटेशन और ट्राइकस्पिड रिगर्जिटेशन। अब जो ये एमपी एमएलए वगैरह होते हैं ना, ये बहुत ज्यादा लेट आते हैं, तो एमपी से क्या याद करेंगे, लेट सिस्टोलिक मरमर। तो एमपी मतलब मिट्रल वॉल्व प्रोलैप्स, तो इसमें कौन सा मरमर आएगा, लेट सिस्टोलिक मरमर आएगा। अब बात करते हैं हम डायस्टोलिक मरमर की। तो जैसे यहाँ पे आसपास था, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा हमारा आर पार, तो इसमें क्या होगा, अर्ली डायस्टोलिक मरमर होगा। तो आर पार में क्या होगा, ए आर मतलब एओर्टिक रिगर्जिटेशन और पी आर मतलब पल्मोनिक रिगर्जिटेशन। तो इसमें क्या होगा, अर्ली डायस्टोलिक मरमर होगा। अगर तुम्हें इन दोनों में कंफ्यूजन हो रही है ना, तो ऐसे याद कर सकते हैं कि आसपास में क्या होगा, एस आ रहा है ना, तो मतलब सिस्टोलिक मरमर होगा। ठीक है, बाकी जो आर पार है तो इसमें डायस्टोलिक मरमर याद कर लो। अब देखो, यहाँ पे सर है तो यहाँ मैडम होगा, तो सर मतलब सीवियर एओर्टिक रिगर्जिटेशन, तो इसमें कौन सा होगा, मिड डायस्टोलिक मरमर होगा। ठीक है, मतलब कि एओर्टिक रिगर्जिटेशन में अर्ली डायस्टोलिक मरमर होता है और सीवियर एओर्टिक रिगर्जिटेशन में मिड डायस्टोलिक मरमर होता है। अब लास्ट में बात करते हैं पीडीए की, मतलब पेटेंट डक्टस आर्टेरियोसिस। तो पीडीए से पीडीए समझ में आ रहा है ना, तो पीडीए में क्या होते हैं, बच्चे होते हैं और बच्चे क्या करते हैं, कंटिन्यूअस रोते रहते हैं, तो इसमें क्या होगा, कंटिन्यूअस मरमर होगा। अगर ये ट्रिक तुम्हें अच्छी लगी है तो यू कैन फॉलो मी।